हिचकी वैसे तो हर किसी को कभी न कभी अपने आप होने लगती है और साधारण उपायों जैसे एक गिलास पानी पीने या थोड़ी देर सांस अंदर रोकने से बंद हो जाती है। पर कभी कभी यह साधारण उपायों से बंद नहीं होती। ऐसे में काली मिर्च का चूर्ण 2 से 2.5 ग्राम यानी आधा चम्मच, 1 चम्मच शहद और शक्कर मिलाकर चाटने से हिचकी चलनी बंद हो जाती है। या फिर 2 चम्मच आंवले के रस में 1 चम्मच शहद मिलाकर चाटने से तेज हिचकी बंद हो जाती है।